रैबिट ने कैट के हाथ में एक छोटी सी डायरी रख दी। धीरे से बोला, अब मुझे आराम करना है, लेकिन ये तेरे लिए है। कैट चुप थी, बस उसे देखती रही। एक समय था जब रैबिट और कैट हर दिन उसी बेंच पर मिलते थे, खेलते थे, बातें करते थे और घंटों हंसते थे। बारिश हो रही थी, कैट भीग रही थी। रैबिट ने अपनी छतरी उसके ऊपर कर दी, खूब भीग गया, पर कैट को एक बूंद तक नहीं लगने दी। रैबिट का हाथ कैट के हाथ में था। धीरे धीरे वो हाथ ढीला पड़ता गया। कैट उसे रोक नहीं सकी, बस डायरी को अपने पास रख लिया। अब कैट रोज उस डायरी को खोलती है। हर पन्ने में रैबिट की बातें, उसकी यादें। वो हंसती है, रोती है और कहती है, तू यही है रैबिट।